विराट कोहली ने 2012 के बाद पहली बार रणजी ट्रॉफी में हिस्सा लिया है। दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में रेलवे के खिलाफ खेले जा रहे इस मैच में कोहली की एक झलक पाने के लिए प्रशंसकों की भीड़ उमड़ पड़ी। मैच से पहले जब टीम मैनेजर महेश भाटी ने कोहली के किट बैग को उठाने में मदद की पेशकश की, तो कोहली ने विनम्रता से मना करते हुए कहा, भैया, क्या बात कर रहे हो? मेरे खेलने का सामान है, मैं खुद लेके जाऊंगा। इसके अलावा कोहली की एक युवा प्रशंसक के साथ बातचीत का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वह क्रिकेटर बनने के लिए आवश्यकताओं पर चर्चा कर रहे हैं।